A very warm welcome, dear learners, to your social studies class with your mentor, Aprajita. And children, here we are with the book, Jellybean Journeys in Social Studies, Class 4th by Brain Root Series. And today, we'll start with chapter number 9. The chapter is Agriculture in India. India ke agriculture ke baare mein, aaj hum is chapter mein padhenge. So, sum and substance, what are the topics we are going to cover? Agriculture, types of crops. Ab kaun kaun se hain crops ke types? Food crops and cash crops. Okay, what is horticulture? Cropping seasons. Ab crop ugne ke seasons alag alag hote hain. Rabi, Kharif, Zaid. And government support for Agriculture के लिए government कैसे support करती है. Now, retrieve means find out which is your favorite food. आपका favorite food कौन सा है? Do you know where does it come from? कहाँ से आता है वो food? Does it come straight from the field or does it go to a factory first? क्या वो पहले सीधा field से ही आ जाता है हमारे पास या वो पहले factory में जाता है और वहाँ से फिर हमारे पास आता है? So we'll find out the answers to these questions while reading this chapter. ये chapter पढ़ते पढ़ते हमें इन questions के answers भी मिलेंगे. Here we start with agriculture. Agriculture is the main occupation in our country. हमारी country का main occupation क्या है? Agriculture. It is a practice of cultivating crop. Crop को cultivate करने के practice को ही agriculture कहा जाता है. Activities like livestock rearing, horticulture and fishing are a part of agricultural activities. और ये जो agricultural activities होती हैं इसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं? Livestock rearing, then horticulture and fishing. More than half of the population is engaged in agriculture. आधे से ज़्यादा जो जनसंख्या है वो किस में engaged है? Repeating this line. More than half of the population is engaged in agriculture. आधे से ज़्यादा जो जनसंख्या है वो किस में engaged रहती है? वो है agriculture में engaged. Our country is essentially an agricultural country. और हमारा जो country है India वो एक कृषि प्रधान देश है. Agricultural country है. Fertile land, good rainfall, favorable climatic conditions and adequate irrigation facilities have made India an agricultural country. और इसको कृषि प्रधान देश कैसे बनाइए हमारा इंडिया? क्योंकि यहाँ की जो लैंड है वो फर्टाइल है, अच्छी रेनफॉल होती है, फेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं और इरीगेशन की एडिक्वेट फैसिलिटीज भी हैं. बिटवीन 1960 एंड 1983 इंडियाज food production increased 3 times because of the increased use of fertilizers and machines in agriculture. अब agriculture में fertilizers का use और machines के use से use का जब बढ़ना शुरू हुआ, ये use करना शुरू किया, तो जो food production है वो भी 3 times increase हो गया. This period was called Green Revolution. और इस पीरियड को कहा गया, ये जो 1960 से 1983 का पीरियड था इसे कहा गया ग्रीन रेवोल्यूशन. नाउ इंटरप्रिटेशन, इंडिया हैज़ द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट लैंड एरिया सूटेबल फॉर क्रॉप प्रोडक्शन. क्रॉप्स ग्रो करने के लिए, क्रॉप्स के प्रोडक्शन के लिए इंडिया जो है वो वर्ल्ड इंडिया का के पास वर्ल्ड का लार्जेस्ट लैंड है जो कि सूटेबल है क्रॉप प्रोडक्शन के लिए. Types of crops. Now see, this is an agricultural field जहाँ पे agriculture किया जाता है. Types of crops. Farmers in India produce a variety of crops because we have favorable climate, fertile soil and adequate rainfall. इन सब के होने से India के जो farmers हैं वो अलग अलग तरह के crops उगाते हैं. Types of crops in India. Two types of crops are grown. India में दो तरह के crops उगाए जाते हैं, food crops and cash crops. What are food crops? Food crops include those crops that are the staple food of the people.
जो कि मेन फूड होता है लोगों का, उसे कहा जाता है फूड क्रॉप, स्टेपल फूड. इट इंक्लूड्स ऑल दोज फूड ग्रेन्स दैट आर यूज टू फीड द एंटायर कंट्री. और जो फूड क्रॉप के अंदर जो भी क्रॉप्स आते हैं वो यूज़ किए जाते हैं, वो फूड ग्रेन्स वो होते हैं जो कि पूरी कंट्री को फीड करने के लिए यूज़ किए जाते हैं. सी दीज आर द फूड क्रॉप्स ऑफ इंडिया. अब कौन कौन से हैं वो क्रॉप्स, फूड क्रॉप्स? राइस, व्हीट, पल्सेस, मिलेट्स आर द मेजर फूड क्रॉप्स ग्रोन इन इंडिया. इंटरप्रिटेशन अगेन, मोर देन 6,000 वराइटीज ऑफ राइस आर ग्रोन इन इंडिया. इंडिया में राइस की 6,000 वराइटीज उगाई जाती हैं, 6,000 से भी ज़्यादा वराइटीज उगती हैं. नाउ लेट्स रीड अबाउट द फूड क्रॉप्स. हियर द फूड क्रॉप्स आर गिवन, देन द क्लाइमेटिक कंडीशंस. इन क्रॉप्स को उगाने के लिए कौन से क्लाइमेटिक कंडीशंस सूटेबल होते हैं, और मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स ऑफ इंडिया. और इन क्रॉप्स, ये जो क्रॉप्स हैं, ये फूड क्रॉप्स कौन कौन से स्टेट्स में उगते हैं. लेट्स रीड दिस चार्ट. फर्स्ट कम्स द व्हीट. इसके लिए क्लाइमेटिक कंडीशंस क्या चाहिए? कूल एंड मॉइस्ट. फिर मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स ऑफ इंडिया, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश. देन द राइस. राइस के लिए कैसा क्लाइमेट चाहिए होता है? हॉट एंड ह्यूमिड विथ प्लेंटी ऑफ रेनफॉल. बहुत ज़्यादा रेनफॉल की ज़रूरत होती है. और मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन से हैं? केरला, झारखंड, बिहार, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, असम, उड़ीसा एंड वेस्ट बंगाल. देन पल्सेस. पल्सेस मतलब दालें, सच एज मूंग, मसूर, अरहर एंड ग्राम. इसके लिए क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा होना चाहिए? ड्राई. और मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश, पंजाब, आंध्र प्रदेश एंड उत्तर प्रदेश. देन मिलेट्स. सच एज अ मिलेट्स कौन कौन से? ज्वार, बाजरा एंड रागी. क्लाइमेटिक कंडीशंस क्या चाहिए इसके लिए? हॉट एंड ड्राई. एंड द मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स आर तमिलनाडु, महाराष्ट्र, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, मध्य प्रदेश एंड गुजरात. फाइन चिल्ड्रन, नाउ लेट्स रीड अबाउट द कैश क्रॉप्स. अब तो अभी तक तो हमने फूड क्रॉप्स के बारे में पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे कैश क्रॉप्स क्या होते हैं. कैश क्रॉप्स आर दोज क्रॉप्स दैट आर ग्रोन फॉर सेल इन द मार्केट. कैश क्रॉप्स वो क्रॉप्स होते हैं जिनको कि मार्केट में सेल करने के लिए, मार्केट में बेचने के लिए उगाया जाता है. दे हेल्प फार्मर्स टू अर्न मनी, जिससे कि फार्मर्स मनी अर्न करते हैं. द इम्पॉर्टेंट कैश क्रॉप्स ऑफ इंडिया आर. अब इंडिया के मेन इम्पॉर्टेंट जो कैश क्रॉप्स हैं वो कौन से हैं? शुगर केन, स्पाइसेस, कॉटन, जूट, ऑयल सीड्स एक्सेट्रा. ये सब जो क्रॉप्स हैं ये उगाए जाते हैं मार्केट में सेल करने के लिए, जिससे कि पैसा आता है फार्मर्स के पास. सम क्रॉप्स आर ग्रोन इन स्पेशल फार्म्स कॉल्ड प्लांटेशंस. कुछ जो कैश क्रॉप्स होते हैं वो स्पेशल फार्म्स में उगाए जाते हैं, उनको कहा जाता है प्लांटेशंस. दे आर कॉल्ड प्लांटेशन क्रॉप्स. टी एंड कॉफ़ी आर द मेन प्लांटेशन क्रॉप्स इन इंडिया. इंडिया के मेन प्लांटेशन क्रॉप्स कौन से हैं? टी और कॉफ़ी. और इनको एक स्पेशल फार्म में उगाया जाता है. नाउ कैश क्रॉप्स के लिए भी एक चार्ट है. अ टेबल इज गिवन हियर. दीज आर द कैश क्रॉप्स. देन द क्लाइमेटिक कंडीशंस, क्या क्या क्लाइमेटिक कंडीशन कैसी होनी चाहिए हर कैश क्रॉप की. और मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स इन इंडिया. टी. टी के लिए कैसा क्लाइमेटिक कंडीशन चाहिए? हॉट एंड वेट. मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन से हैं? उड़ीसा, बिहार, वेस्ट बंगाल, असम. देन कॉफ़ी. Climatic conditions required cool weather with heavy rainfall. And major producing states are Kerala, Karnataka, Tamil Nadu. Then sugar cane, cash crop. Hot and moist climate. Maharashtra, Karnataka, Tamil Nadu, Andhra Pradesh and Uttar Pradesh are the major producing states. Then spices, masale kaun se? Cloves, cardamom, pepper, chilies and ginger. इसके लिए क्लाइमेटिक कंडीशंस कैसे होने चाहिए? वार्म विद हैवी रेनफॉल. एंड मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स आर कर्नाटका एंड केरला. देन कॉटन. वार्म एंड ड्राई क्लाइमेट. एंड मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स आर पंजाब, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एंड गुजरात. ओके चिल्ड्रन, सो आई होप आपको कैश फूड क्रॉप्स और कैश क्रॉप्स के बीच का डिफरेंस पता चल गया है. अच्छा, अभी एक और कैश क्रॉप है. अभी दो और कैश क्रॉप्स हैं, जूट
जूट के लिए कैसा चाहिए? हॉट एंड वेट, हॉट एंड वेट क्लाइमेट. और मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं उड़ीसा, बिहार, असम, वेस्ट बंगाल. देन ऑयल सीड्स सच एज मस्टर्ड, ग्राउंडनट, सनफ्लावर, लिनसीड, सिसमन, ये होते हैं जिनमें से कि तेल निकाला जाता है, ऑयल निकलता है. इसके लिए कैसा क्लाइमेट चाहिए? वार्म क्लाइमेट विद मॉडरेट रेनफॉल. एंड द स्टेट्स, मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स आर एक्सेप्ट एक्सट्रीम नॉर्थ एंड नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, दे आर ग्रोन ऑल ओवर इंडिया. केवल एक्सट्रीम नॉर्थ और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को छोड़ के बाकी सब जगह पे ऑल ओवर इंडिया ये ऑयल सीड्स ग्रो होते हैं. फाइन. द इंटरप्रिटेशन, केरला इज नोन एज द लैंड ऑफ स्पाइसेस. केरला को लैंड ऑफ स्पाइसेस कहा जाता है, मसालों का लैंड. इंडिया इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ टी इन द वर्ल्ड. नाउ लेट्स रीड अबाउट हॉर्टिकल्चर चिल्ड्रन. क्या है ये हॉर्टिकल्चर? हॉर्टिकल्चर इन्वॉल्व्स कल्टिवेटिंग फ्लावर्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स एंड ऑर्नामेंटल प्लांट्स. हॉर्टिकल्चर में फ्लावर्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और ऑर्नामेंटल प्लांट्स जो होते हैं उनको कल्टिवेट किया जाता है. इंडिया रैंक्स सेकेंड ग्लोबली इन फ्रूट प्रोडक्शन. इंडिया कौन से नंबर पे आता है? सेकेंड रैंक करता है ग्लोबली फ्रूट प्रोडक्शन में, लीडिंग इन बनाना कल्टिवेशन एंड इज रिनाउंड फॉर इट्स वाइड स्प्रेड मैंगो प्रोडक्शन. एक तो लीड करता है ये बनाना कल्टिवेशन में और वाइड स्प्रेड इसका मैंगो प्रोडक्शन जो है उसके लिए ये जाना जाता है. थ्री क्रॉपिंग सीजन्स इन इंडिया. अब इंडिया के क्रॉपिंग सीजन्स कौन से हैं? जब क्रॉप्स ग्रो करते हैं, थ्री सीजन्स आर देयर. देयर आर थ्री मेन क्रॉप सीजन्स इन इंडिया. खरीफ, द मॉनसून क्रॉप्स, रबी, विंटर क्रॉप्स एंड जैद, समर क्रॉप्स. फाइन. Each season has different crops and cultivation period, which is in the following table. अब हम एक table पढ़ेंगे जिसमें कि हर season में जो अलग अलग seasons हैं उसमें अलग अलग तरह के crops grow करते हैं. Okay, before we read the table, table को पढ़ने से पहले, ये जो cropping seasons वाला table है इसको पढ़ने से पहले, let's spot inspect some questions. Which is the main occupation in our country? Agriculture is the main occupation in our country. So, agriculture. Fine. Name two types of crops grown in India. कौन से हैं दो तरह के crops जो उगते हैं इंडिया में? Cash crops and food crops. Food crops. Write the climatic conditions for sugarcane. Sugarcane के लिए कैसा climatic condition चाहिए? Hot and humid. Write three cropping seasons of India. कौन कौन से seasons हैं cropping के? Rabi, Kharif and Zaid. Write the names of states where jute is produced. Jute कहाँ, कौन से state में produce किया जाता है? Odisha, then Bihar, Assam and West Bengal. Okay? Now let's read the table. See, these are the cropping seasons, teen seasons cropping ke. पीरियड्स ऑफ द ईयर, किस किस टाइम पे पूरे ईयर में कौन से टाइम, कौन सा टाइम होता है रबी के लिए, कौन सा टाइम खरीफ के लिए और कौन सा टाइम जैद के लिए. देन मेन क्रॉप्स ग्रोन, और इस टाइम पे कौन से क्रॉप्स उगाए जाते हैं और स्टेट्स कौन कौन से हैं जहाँ ये उगते हैं. सो फर्स्ट कम्स द रबी. रबी इसका पीरियड क्या है? सोइंग टाइम इज फ्रॉम अक्टूबर टू दिसंबर. इसको लगाने का टाइम है अक्टूबर से दिसंबर के बीच. द हार्वेस्ट टेक्स प्लेस फ्रॉम अप्रैल टू जून. इसकी हार्वेस्टिंग होती है अप्रैल से जून. मेन क्रॉप्स कौन से उगाए जाते हैं इस टाइम पे? व्हीट, बाले, पीज, ग्राम एंड मस्टर्ड. देन स्टेट्स कौन से हैं? पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, उत्तराखंड एंड
Uttar Pradesh. Then comes the Kharif. Crops are grown at the onset of monsoon. Monsoon ke onset pe ye crops ugaye jaate hain. They are harvested from September to October. And main crops are paddy, maize, jowar, bajra, tuhar, arhar jisko bolte hain, moong, urad, cotton, jute, groundnut and soyabean. Then states are union territories. They are Assam, West Bengal, coastal regions of Odisha, Andhra Pradesh, Telangana, Tamil Nadu, Kerala, Maharashtra, Uttar Pradesh and Bihar. And the last season is the Zaid. The Zaid cropping season is a short period that falls between Rabi and Kharif seasons. Rabi aur Kharif season ke beech mein ek chota sa time period hota hai. Us time period ko Zaid kehte hain. This season falls during the summer month. Aur ye season kab aata hai? Summer ke mahine. And the main crops grown are watermelon, muskmelon, cucumber, vegetables and fodder crops. And the states are Punjab and Uttar Pradesh. So, abhi aapko teen seasons ke baare mein pata chal gaya. Cropping seasons jo hai teen. Government support for agriculture. Government kya support deti hai agriculture ke liye? To enhance the income of farmers, the government has taken initiatives across several focus areas. Government ne bahut sare initiatives liye hain kuch areas mein jo focus areas hain jisse ki farmers ki income badh sake. Some of them are listed below. Farmers have been educated about the benefits and use of high quality seeds, manures and natural fertilizers. Farmers ko educate kiya ja raha hai, उनको बताया जा रहा है कि क्या बेनिफिट्स हैं, क्या यूज़ है हाई क्वालिटी सीड्स यूज़ करने के, या मैन्योर्स या जो नेचुरल फर्टिलाइजर्स उनको यूज़ करने का क्या बेनिफिट है. मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स हैव बीन बिल्ट टू सप्लाई वाटर फॉर इरिगेशन. इन द प्रीवियस चैप्टर वी हैड रेड अबाउट द मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट. तो वो बनाए गए हैं मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट जिससे कि वाटर का सप्लाई इरिगेशन के लिए अच्छी तरीके से हो सके. बैंक्स हैव बीन सेटअप इन विलेजेस टू एनेबल फार्मर्स टू गेट loans to buy modern agricultural tools and machines such as tractors. Aur villages mein banks bhi set up kiye gaye hain jisse ki farmers easily loan le sake wahan se modern agricultural tools aur machines khareedne ke liye. Now AI facts. Artificial intelligence AI provides farmers with forecasting and predictive analytics to reduce errors and minimize the risk of crop failure. जो क्रॉप्स उगाते हैं फार्मर्स उसमें फेलियर ना हो. बहुत बार होता है ना कि क्रॉप्स अच्छे नहीं उगते हैं, वो अच्छी फसल नहीं होती है या फसल होती ही नहीं है, ख़राब हो जाती. तो उसको पहले से पता करने के लिए एआई का यूज़ किया जा सकता है. द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज़ ट्राइंग टू गिव अ गुड डाइट टू कैटल. कैटल्स को अच्छी डाइट प्रोवाइड करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ट्राई कर रही है. न्यू ब्रीड्स ऑफ कैटल हैव बीन डेवलप्ड दैट प्रोड्यूस मोर मिल्क. Now the catalog children, occupation, a job or profession, उसे कहते हैं occupation, job, कोई job या कोई profession. Plenty, more than enough. Moderate, neither high nor low. Ornamental, something used for decoration. Ornamental plants कौन से होते हैं जिन्हें decoration के लिए use किया जाता है. Staple food, food that is eaten as a routine, जो daily use में फूड खाया जाता है, दैट इज स्टेबल फूड. नाउ लुक ओवर टू दिस चैप्टर. फार्मिंग और एग्रीकल्चर इज द प्रैक्टिस ऑफ कल्टिवेटिंग लैंड. लैंड को कल्टिवेट करने के प्रैक्टिस को फार्मिंग या एग्रीकल्चर कहा जाता है. द ग्रीन रेवोल्यूशन वॉज ब्रॉट थ्रू द यूज ऑफ मॉडर्न एग्रीकल्चरल मेथड्स. इन इंडिया टू टाइप्स ऑफ क्रॉप्स आर ग्रोन, फूड क्रॉप्स एंड कैश क्रॉप्स. Rabi, Kharif and Zaid are the three main cropping seasons in India. The government has been taking measures to help farmers to increase the agricultural production. Now, the estimation corner children. Choose the correct option. Which state is known as the land of spices? Karnataka, Kerala, Bihar, Odisha. केरला को कहा जाता है लैंड ऑफ स्पाइसेस. एन एग्जाम्पल ऑफ स्पाइसेस इज क्लोव, कॉटन, ऑयल सीड, जूट.
इनमें से कौन सा स्पाइस है, एक मसाला कौन सा है? इट्स द क्लोव, ओके, जिसे लौंग कहा जाता है. क्रॉप ग्रोन फॉर सेल इन द मार्केट इज कॉल्ड, जो क्रॉप मार्केट के सेल के लिए उगाया जाता है उसे क्या कहते हैं? फूड क्रॉप और कैश क्रॉप, इट्स और फाइबर क्रॉप, रबी क्रॉप्स, इट्स द कैश क्रॉप. राइस एंड डैश आर द स्टेपल क्रॉप्स ऑफ इंडिया, कॉटन, मेज, व्हीट, शुगर केन. राइस और क्या स्टेपल क्रॉप हैं इंडिया के? राइस एंड व्हीट, सो टेक व्हीट हियर. इंडिया इज अ और एन डैश कंट्री, एग्रीकल्चरल, इंडस्ट्रियल, माइनिंग, ऑल ऑफ दीज. इट्स एन एग्रीकल्चरल कंट्री, सो टेक ए. फाइन, सो वी मूव फर्दर. नाउ हियर वी स्टार्ट विथ सम फिलअप्स. टी एंड कॉफी आर डैश क्रॉप्स. कैसे क्रॉप्स हैं ये? फूड क्रॉप्स या कैश क्रॉप्स? दे आर द कैश क्रॉप्स, सो राइट डाउन कैश. डैश हैज मेड ग्रेट प्रोग्रेस इन फ्रूट प्रोडक्शन. इंडिया हैज मेड अ ग्रेट प्रोग्रेस इन फ्रूट प्रोडक्शन. द डैश सीजन बिगिंस इन विंटर एंड एंड्स इन समर. कौन सा सीजन, क्रॉपिंग सीजन है जो कि विंटर में शुरू होता है और समर में एंड होता है? इट्स द रबी. ओके, डैश सीजन इज अ शॉर्ट सीजन ड्यूरिंग द समर मंथ्स. बहुत छोटा सीजन होता है, वो शॉर्ट पीरियड के लिए होता है, दैट इज जेड. एंड फार्मर्स इन इंडिया प्रोड्यूस अ वैरायटी ऑफ क्रॉप्स. बहुत सारे क्रॉप्स की वैरायटीज उगाते हैं इंडिया के फार्मर्स. नाउ स्टेट वेदर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स. टी इज ग्रोन मेनली इन हरियाणा. नाउ दिस इज फॉल्स. कॉटन नीड्स वार्म एंड ड्राई क्लाइमेट टू ग्रो. यस, ट्रू. ऑयल सीड्स आर रबी क्रॉप्स. नो, फॉल्स. दे आर खरीफ क्रॉप्स. Government provides no support to the farmers. This is false, children. India is the largest producer of rice in the world. Yes, this is true. Okay. Name the following. Two cash crops. Kaun se hai cash crops? Those are tea, coffee, sugar cane. So we have to write two cash crops. So write down tea and coffee. Two wheat producing states of India. कौन कौन से states हैं जहाँ wheat produce किया जाता है? It's Uttar Pradesh and Haryana. Two crops grown in Zaid season. वो जो छोटा सा season आता है बीच में Zaid का, उसमें watermelon, muskmelon. Three spices grown in India. कौन कौन से spices? Cloves, मसाले कौन से? Cloves, then cardamom. And what else? Cloves, cardamom, and ginger. Now answer the following questions. What is green revolution? What factors enabled it? We just now read ki green revolution kab se kab tak hua tha, kab hua aaya tha ye green revolution, aur iske factors kaun kaun se the jisne green revolution ko laya. So that just read out again in the chapter and write it down. What are the two types of crops that are grown in India? कौन से दो तरह के crops होते हैं? Cash crops and food crops. Then name the main cropping seasons. तीन cropping seasons हैं, Rabi, Kharif and Zaid. Write a note on horticulture. So read out again, फिर से पढ़िए वो horticulture का जो topic है, क्या होता है horticulture, and then write it down. List the steps taken by the government in India to help the farmers. Farmers की help करने के लिए, agriculture में irrigation के लिए help करने के लिए government ने कौन कौन से steps लिए हैं
That also we read it just now. Just go through it again. फिर से पढ़िएगा और इसको लिखिएगा. Fine children, I hope you'll go through the chapter once again and then you'll be able to understand more. So thanks for watching the video and keep learning, keep growing. We'll meet again with a new chapter. Till then, bye.